क्रोनिक कफ या परसिस्टेंट कफ जो 3 वीक से ज़्यादा लास्ट कर रहा है, टीबी नहीं होता। निमोनिया का कफ यूजुअली चेस्ट पेन या फीवर के साथ रहता है। क्रोनिक कफ स्मोकर्स कफ में काफ़ी कॉमन है। नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रियदर्श, सीनियर कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट, फेलिक्स हॉस्पिटल नोएडा में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज हम बात करेंगे हर क्रोनिक कफ या परसिस्टेंट कफ जो 3 वीक से ज़्यादा लास्ट कर रहा है, टीबी नहीं होता। और क्या 4 अलग कारण हैं जो क्रोनिक कफ जो 3 सप्ताह से अधिक लास्ट करता है का वजह हो सकता है। नंबर 1, क्रोनिक कफ स्मोकर्स कफ में काफ़ी कॉमन है। कभी कभी ये लंग कैंसर के साथ मिल सकता है। नंबर 2, अस्थमा का कफ यूजुअली मॉर्निंग में या रात में बिगड़ता है और ये यूजुअली ब्रेथलेसनेस के साथ एसोसिएटेड ड्राई कफ होता है। नंबर 3, निमोनिया का कफ यूजुअली चेस्ट पेन या फीवर के साथ रहता है, बट ये जल्दी ही ठीक होने लगता है। ये अक्सर 3 सप्ताह नहीं लेता, ये बहुत शॉर्ट पीरियड का होता है, तो इसे क्रोनिक कफ के रूप में न समझें। नंबर 4, जो COPD है उसका कफ क्रोनिक रहता है और अक्सर एक्सपेक्टोरेशन के साथ मिला रहता है। इनके अलावे हमने शुरू में ही बात किया कि ट्यूबरकुलोसिस एक कॉमन कंडीशन है जो परसिस्टेंट कफ मोर देन 3 वीक्स देता है और ये अक्सर छुआछूत के बीमारी के रूप में फेफड़े की टीबी से फैलने वाला सिम्टम के रूप में होता है। इन चीज़ों का ध्यान रखें तो हम पिन पॉइंट करके इसको डायग्नोसिस करते हैं। आखिरी परसिस्टेंट कफ का कारण GERD या गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स के रूप में होता है, जिसका कफ यूजुअली खाने के बाद हार्टबर्न के साथ या उसके बिना भी हो सकता है, जिसे कॉमनली एसिडिटी के रूप में समझते हैं। इनका इन्वेस्टिगेशन से हम पिन पॉइंट कर पाते हैं कि वो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन ट्यूबरकुलोसिस की वजह से है या गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज की वजह से है या लंग कैंसर या क्रोनिक स्मोकर्स कफ है या COPD की वजह से है। चेस्ट एक्सरे, CT स्कैन, स्पायरोमेट्री या बलगम के जांच से इन सब का डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट पॉसिबल है। इन चीज़ों का ध्यान रख के हम परसिस्टेंट कफ के प्रॉब्लम को हल कर सकते हैं। धन्यवाद। हेल्थ से जुड़ी ऐसी कई और जानकारी के लिए फेलिक्स हॉस्पिटल के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सवाल कमेंट बॉक्स के जरिए हम तक पहुंचाएं और डॉक्टर की अपॉइंटमेंट के लिए दिए गए नंबर 9810455953 पर संपर्क करें।